क्या करूं? ओए सुन, जल्दी से चद्दर को ना गाड़ी पे डाल, जल्दी कर ना, जल्दी कर, मैं तुझे 500 रुपए दूंगी, जल्दी कर। सुन मेरी बात, मैं तुझे 500 रुपए बाद में दूंगी, अभी जा, जल्दी जा, छुप जा, जल्दी जा। जी हाँ मैं करवा दूंगा सर, ठीक है। फिर लड़का कहता, अरे कैसे लोग हैं, गाड़ी खरीद लेते हैं लेकिन कवर खरीदने के पैसे नहीं हैं। फिर ये गार्ड कहे, भाई तूने व्हाइट कलर की बलेनो कार देखी क्या? लड़का कहता, अगर आपके पास कोई फोटो हो तो बता दो, शायद पहचान लूं। फिर गार्ड फोटो दिखाता है। लड़का देखकर कहता, साहब ये तो मेरी गाड़ी है और घर पर है। गार्ड कहता, मैंने जीपीएस से ट्रैक किया, गाड़ी यहीं कहीं है। दोस्तों अगर आप इंडिया से हैं तो जल्दी से वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। लड़का कहता, क्या? फिर गार्ड कहता, ये गाड़ी किसकी है? लड़का कहता, क्या पता। फिर कपड़ा हटाया तो ये उस लड़के की गाड़ी निकली।